بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأنعام آج اس کی تلاوت کی گئی ہے. سورة الأنعام کا جو پہلے تین روبو ہے وہ ساتویں پارے میں ہے اور دو روبو یہ آٹھویں پارے میں ہے. اس کی 165 آیات ہے اور 20 رکوع ہے. مکی سورت ہے اور مکی سورت کا جو بنیادی موضوع ہوتا ہے وہ توحید, رسالت اور آخرت کا تصور. اس سورت کی جو نمایاں خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ مشرکین کے عقائد کو مختلف طریقوں سے رد کیا گیا. کبھی تقریر کا طریقہ اختیار کیا گیا, کبھی تلقین کا طریقہ اختیار کیا گیا, گویا دونوں طریقے ہیں. تقریر کے اسلوب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور قدرت عظمت کے دلائل کو بیان کیا گیا اور ان کو ایسے مسلم اصولوں کے ساتھ پیش کیا گیا کہ سامنے والے کے لیے اس کا انکار کرنا ممکن نہ ہو. اور آج کل یہ ہمارا درس کا سبق بھی یہی چل رہا ہے. تو مختلف طریقوں سے توحید کو ایک اسلوب تقریر ہے کہ ایسی دلائل کے ساتھ ثابت کرنا کہ عقل سلیم اور فہم سلیم اسے کسی بھی صورت میں انکار نہ کر سکے. البتہ اگر کسی کی عقل ہی سلیم نہ ہو یا فہم ہی جو ہے نا وہ کامل نہ ہو تو ظاہری بات ہے وہ تو انکار کر ہی لیتا ہے. چنانچہ جو ہے نا اس میں آیت نمبر 3 میں ہے کہ آسمان اور زمین کے مالک وہی ایک اللہ ہی ہے, تمہاری پوشیدہ اور ظاہری باتیں سب اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے اور تم جو عمل کرتے ہو سب سے اللہ تبارک و تعالی واقف ہے. آیت نمبر 61 پہ ہے وہ بندوں پر غالب ہے اور وہ تم پر نگہبان مقرر کیے رکھتا ہے. آیت نمبر 60 میں ہے وہی تو ہے جو رات کو نیند کی حالت میں تمہاری روح قبض کر لیتا ہے اور کچھ جو کچھ تم دن میں کرتے ہو اللہ تبارک و تعالی اس کے بارے میں بھی خبر رکھتا ہے. دوسرا جو اسلوب ہے اسلوب تلقین کا, اسلوب تلقین کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے دلائل سکھاتا ہے کہ جن کا منکرین کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا اور وہ شرمندگی پر مجبور ہو جاتے ہیں. یہ اسلوب عام طور پر سوال و جواب کے شکل میں اس صورت میں سوال و جواب ہے. جیسے آیت نمبر 12 میں ہے کہ جو ہے نا اللہ تبارک و تعالی پوچھ رہے ہیں کہ آپ خود ہی جواب دے دیجئے. بہت ساری چیزیں پوچھنے کے بعد اللہ کہتے ہیں آپ خود ہی جواب دے دیجئے کہ یہ سب کچھ کون کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی. آیت نمبر 19 میں ہے ان سے پوچھو تو صحیح کہ سب سے بڑھ کر کس کی شہادت ہے, یعنی کون گواہی دینے والا ہے. پھر آپ خود کہہ دیجئے کہ اللہ ہی میرے اور تمہارے درمیان گواہ ہے. تقریر اور تلقین کے ان دونوں اسلوبوں کے ساتھ ساتھ ایک جو ہے نا یہ دونوں کبھی تقریر کا اسلوب کبھی جو ہے نا تلقین کا اسلوب چلتے چلتے جو ہے نا اس کو آخر تک یہی بیان کیا. پھر جو تین مضامین ہے توحید, رسالت اور آخرت, یہ سورہ انعام میں عدل بدل کر جو ہے نا انہی اسلوبوں کے ساتھ چلاتے ہوئے آخر میں ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تک بات پہنچ جاتی ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہے نا اس طریقہ کار سے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے ستاروں کو پھر چاند کو پھر سورج کو جو ہے نا وہ اپنے ذہن میں سمجھا کہ شاید یہ خدا ہو سکتا ہے, لیکن یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سمجھ نہیں ہے, یہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بتا رہے. کہ ظاہری بات ہے دنیا میں چاند کو پوجنے والے, سورج کو پوجنے والے اور
तारों को पूजने वाले बहुत सारे लोग हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने कौम वालों को समझा रहे हैं कि शायद यही खुदा है। जब वो रात को डूब जाते हैं, जो ना सूरज डूब गया, उन्होंने कहा ना ये तो नहीं हो सकता। फिर जो ना चाँद के बारे में कहा, उन्होंने कहा ना ये भी तो डूब गया, ये भी नहीं हो सकता। आखिर में बताया, इन्नी वज्जहतु वजही लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध हनीफ़न वमा अना मिनल मुशरिकीन कुल इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब यही दावत जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की है, ये दूसरे अंबिया ने भी इसी दावत को चलाते चलाते सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे। फिर इन अंबिया में से 18 अंबिया के नाम आए हैं, 18 अंबिया के। वैसे अंबिया तो 1,24,000 कम उबेश है, लेकिन यहाँ अल्लाह तबारक व ताला ने सिर्फ 18 जो जलीलुल क़दर थे, उलुल आज़म पैगंबर थे, उनके नाम लिए हैं। और उन सब का मुश्तरका जो ना मुश्तरका दावत यही थी कि ला इलाहा इल्लल्लाह के कलिमा तौहीद पर जो ना चलो। अल्लाह तबारक व ताला ने जो दीन तुम्हारे लिए दिया है जिस सूरत में है उसको कबूल कर लो। उसके बाद फिर वही और नबूवत के जो है ना फिर दलाइल ऐसे ज़िक्र किए गए हैं, जैसे खालिक के वजूद का जो है ना मसला, उसके इलम और कुदरत का मसला, हिकमत के मसाइल जो उस पर दलालत करने वाले हैं। इन दलाइल से जो है ना इस तरफ मुतवज्जी किया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात सिफ़ात और उसके अफ़आल की जो है ना इसी से पहचान होती है और मारिफत होती है। लेकिन कुफारे मक्का ज़ाहिरी बात है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूंकि मानते नहीं थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाजवाब करने के लिए वो हिस्सी मोजज़ात का मुतालबा करते थे। कभी कहते थे कि भाई कोई फरिश्ता जो है ना आपके पास क्यों नहीं आता, कभी कहते थे ये जो कुरान आपके पास आता है ऊपर से आपके जो है ना ऊपर जो है ना कोई बंदा ले के आपके पास क्यों नहीं आता, हमें ऐसे निशानात और मोजज़ात दिखाए कि जो हिस्सी हो और हमें नज़र जो है ना वो आने चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला 8वें पारे के शुरू में जो है ना बता रहे हैं, ये तो हिस्सी मोजज़ात मांग रहे हैं। अगर जो है ना आप ये झूठ बोलते हैं, अगर इनको हिस्सी मोजज़ात दिखा भी दिए जाए तब भी ये ईमान नहीं लाए, यहाँ तक कि अगर कब्रों से मुर्दों को ज़िंदा करके अल्लाह तबारक व ताला इनसे उनकी बात भी करवाए तब भी ये लोग ईमान नहीं लाएंगे। क्यों? इसलिए कि इन्होंने ये फैसला कर लिया कि हमने ईमान नहीं लाना। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई है कि आप इनके इस तरह के सवालात से परेशान ना हो, आप जो है ना उनकी मुखालिफत, ये जो आपका मजाक उड़ाते हैं, आपकी बातों का इनकार करते हैं, इससे आपको परेशान ना हो। हर नबी के साथ इसी तरह ये लोग करते रहे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर आप तक जितने भी अम्बिया गुजरे हैं वो ऐसे ही करते रहे। फिर आगे अल्लाह तबारक व ताला फरमा रहे हैं कि अगर आप दुनिया में अक्सर लोगों की बात मानोगे तो ये आपको अल्लाह की राह से दूर कर देंगे। गोया के अक्सरियत हमेशा जो है ना ये कसरत की बुनियाद पर कोई फ़ैसला नहीं किया जा सकता, क्योंकि अक्सरियत हमेशा जाहिलों की होती है, ना समझ लोगों की होती है, और समझदार लोगों की जो जो है ना तदाद होती है वो इंतहाई कम होती है। और ये कुरान करीम की आयत है बड़ी अहम, व इन तो अक्सर मन फिल अर्द युज़िल्लू का अन सबीलिल्लाह। फिर जो है ना आगे रुकू नंबर 2 में 8वें पारे में कि मोमिन की मिसाल उस शख्स की तरह है कि जो ज़िंदा है और उसे हमने नूर अता किया है, और काफिर की मिसाल उस शख्स की सी है कि जो मुर्दा है और वो तारीकियों में फंसा हुआ है। फिर अगली बात बताई कि हिदायत ये अल्लाह तबारक व ताला के हाथ में है, जिसको अल्लाह तबारक व ताला चाहता है हिदायत से नवाज देता है। फिर हिदायत याफ्ता और गुमराह फरीकों का जिक्र करने के बाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला इन सबको क़यामत के दिन जमा फरमाएंगे और हर एक को उसके आमाल के मुताबिक सज़ा यानी बदला सवाब या जो है ना उसको जज़ा मिलेगी। ये आयत नंबर 128 और 129 के अंदर है। फिर आगे मुशरिकीन की मुख्तलिफ़ हमाकतों का जिक्र किया गया है, और उनमें एक हमाकत ये है कि वो ज़मीन में जो हासिल होने वाला गल्ला है उसमें चौपायों का भी हिस्सा रखता है कि भई ये हमारे इन चौपायों का, ये इन चौपाए का, और अपने शुरका का हिस्सा जिनको वो शरीक ठहराते हैं अल्लाह के अलावा उनका हिस्सा अलग करते हैं। और फिर वो जो उनका हिस्सा होता है ना शुरका का, उसको अल्लाह के हिस्से में नहीं मिलने देते हैं, लेकिन जो अल्लाह का हिस्सा होता है अगर वो कहीं शुरका के हिस्से में मिल जाए तो कहते हैं ठीक है। दूसरी हमाकत यह है
कि ये अपनी बेटियों को फ़क़र, अपने बेटों को, औलाद को फ़क़र और जना आर की वजह से बेटियों को कत्ल करते हैं, और औलाद को फ़क़र की वजह से और बेटियों को आर की वजह से। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस उम्मत पर जो बहुत बड़े एहसानात है, उन एहसानात में से सबसे बड़ा एहसान ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को इज़्ज़त दी है, उसको मकाम दिया और उसको मर्तबा दिया। जना बाप होने की हैसियत से बेटी की जिम्मेदारी लगा दी गई, भाई होने की हैसियत से बहन की जिम्मेदारी लगाई गई, और जना बीवी होने की हैसियत से शौहर की जिम्मेदारी लगाई गई, और बेटे होने की हैसियत से जना जिम्मेदारी लगाई माँ की कि भाई इन सब की तुमने जिम्मेदारियाँ पूरी करनी है। और ये इस जना दीन का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम सब पर जना एहसान है। फिर आगे जना चौथी हमाकत जो उनकी है कि चौपाए के पेट में जो बच्चा पैदा होता है तो उसे मर्दों के लिए तो हलाल समझते हैं मगर औरतों के लिए वो हराम, और जना अगर वो मुर्दा पैदा होता है तो उसे मर्द और औरत दोनों के लिए हलाल समझते हैं। मुशरिकीन की ये सारी हमाकतें बतलाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला अपनी नेमतें याद दिला रहा है कि अल्लाह वही तो है जिसने तुम्हारे लिए बागात पैदा किए, ये जैतून के, अनार के, ये मुख्तलिफ जना फल दिए हैं, और वही अल्लाह तो है जिसने बार बर्दारी के लिए तुम्हारे लिए जानवर है, इसी तरह गोश्त के लिए तुम्हारे लिए जना मुख्तलिफ किस्म के जानवर अल्लाह तबारक व ताला ने, दूध के हुसूल के लिए छोटे और बड़े जानवर अल्लाह ने पैदा किए, इन जानवरों और खाने पीने की दूसरी अशिया में हलाल और हराम होने का इख्तियार भी अल्लाह के पास है। कोई बंदा किसी चीज़ को ना हलाल कर सकता है और ना हराम कर सकता है, अल्लाह जिसको चाहता है हलाल करता है, जिसको चाहता है अल्लाह तबारक व ताला हराम करता है। अब मुशरिकीन के अकायद और दावों की दीद के बाद वो मशहूर आयात है जिसमें अल्लाह तबारक व ताला ने 10 वसीयतें फरमाई है। पहली वसीयत ये है कि जना अल्लाह तबारक व ताला की इबादत की जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए। नंबर दो, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक किया जाए। कुरान करीम में जहां अल्लाह तबारक व ताला की इबादत का तज़करा है वहां साथ में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का भी तज़करा है, और उन्हें अपनी ज़बान और अमल से तकलीफ ना दी जाए। तीसरी वसीयत यह है कि औलाद को फ़क्र के डर से या नंग और आर या के खौफ की वजह से कत्ल ना किया जाए। चौथी ये कि हर किस्म के फवाहिशात से और बुराइयों से बचा जाए, और चाहे खुफिया हो चाहे अलानिया हो। पांचवी है कि किसी भी इंसान को ना हक कत्ल करना हराम है, ये बहुत बड़ा गुनाह है। और छठी वसीयत ये है कि यतीम के माल में नाजायज़ तसर्रुफ ना किया जाए। सातवीं वसीयत ये है कि नाप तोल को पूरा किया जाए, उसमें कमी ना की जाए। आठवें के सारे इंसानों के साथ अदल और इंसाफ को मलहूज़ नज़र रखा जाए, हाँ कोई अपना करीबी रिश्तेदार हो या दूर हो। और नवीन वसीयत यह है कि अल्लाह के साथ जो तुम्हारा मुआहदा है ला इलाहा इल्लल्लाह में, उसको पूरा किया जाए। और दसवीं यह है कि यही सिरात मुस्तकीम है और इसी की इत्तिबा की जाए और इसी पर चला जाए, और मुख्तलिफ जो रास्ते हैं उस पर चलने से एहतराज जना किया जाए। ये सब वसीयतें बयान करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को हुक्म दिया कि आप अलल एलान ये कह दीजिए कि मुझे अल्लाह ने दीन हक देकर भेजा है और उसी की हिदायत की है, और यही अबुल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दीन था कि मेरी नमाज, मेरी इबादत और जना मेरी कुर्बानी ये सब अल्लाह के लिए है, मेरा भी दीन यही है, सारे अफ़ाल और आमाल ये खालिस अल्लाह तबारक व ताला की के लिए है, इसलिए मैं इन आमाल से सिर्फ अल्लाह की रज़ा चाहता हूँ, किसी और की रज़ा मुझे मकसूद नहीं है। और सूरत का जो इख्तिताम है कि ये दुनिया में जो कुछ भी है, जो इब्तिला, सब इब्तिला और आजमाइश के लिए है, ताकि मोमिन और काफिर, नेक और बद के दरमियान अल्लाह तबारक व ताला फ़र्क कर सके। अल्लाह मुझे आप सबको समझने, अमल करने की तौफीक अता फरमाए।